हाय गाइस, पेट लवर यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है, आपको पता ही है। और ब्रीडिंग के हवाले से बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं, मतलब ब्रीडिंग से रिलेटेड लोग बहुत ज़्यादा कमेंट्स कर ही रहे हैं। अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर हमने बताया था कि अगर आप चाहते हो कि इस टाइम पे हमारे जो बर्ड्स हैं वो सेफ़ ब्रीड करें, मतलब जो वो अंडे दें वो भी ठीक ठाक हों एंड उनके जो बेबीज़ निकले उनमें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना आए, जैसे कि फैदर्स की दिक्कत हो जाती है। एंड अगर हम बात करें उनके लेग्स की या जो है ना उनके और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। ये सारी प्रॉब्लम्स अगर आपको नहीं फेस करनी है, आप चाहते हो कि आपका जो बर्ड्स है वो ब्रीड करे, सेफ़ ब्रीड हो, अच्छी ब्रीड हो, कोई दिक्कत ना हो, तो आपको करना ये है कि अपने बर्ड्स को मल्टीविटामिन यूज़ कराने हैं। और मल्टीविटामिन हम अपने बर्ड्स को आपको पता ही है क्यों देते हैं, क्योंकि ये 5 महीने से लगातार बर्ड्स ब्रीड कर रहे होते हैं और इनकी बॉडी में जो है ना विटामिन, कैल्शियम, हर चीज़ की कमी हो जाती है। और उस कमी को पूरा करने के लिए हमें एक्स्ट्रा सोर्सेज़ की ज़रूरत होती है। जब हम अपने बर्ड्स को एक्स्ट्रा सोर्सेज़ यूज़ कराते हैं खाने के लिए, तो उससे क्या होता है कि इनके जो बच्चे निकलते हैं उनमें किसी तरह की आपको कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। बहुत सारे लोगों ने हमसे कमेंट्स करके बताया कि आप कौन सा दे रहे हो, आप कैसे देते हो। तो आज के इस वीडियो में हम आपके साथ में वही शेयर करने वाले हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी कि मैं कौन सा अपने बर्ड्स को जो है ना मल्टीविटामिन यूज़ करा रहा हूँ। और मुझे तो यार बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिल रहा है। जैसा कि मैंने अभी कॉलोनी भी आपको चेक कराई थी, ब्रीडिंग प्रोग्रेस की वीडियो कल डाली थी। और जैसा कि आपको पता है सब बॉक्सेस में ज़बरदस्त ब्रीड है और कुछ में बच्चे निकले हैं और वो भी माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा प्यारे हैं, अच्छे हैं। तो चलिए मैं जो है ना आपको दिखाता हूँ कि आपको क्या देना है, कैसे यूज़ कराना है अपने बर्ड्स को। एंड आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत है, तो गाइस ज़रूर से वीडियो को लाइक करें और सपोर्ट करें। एंड चलिए आपको दिखाते हैं। तो गाइस ये है ऑस्ट्रोवेट, और आपको पता है मैं अपने बर्ड्स को ये बहुत टाइम से यूज़ करा रहा हूँ। इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया हुआ था। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि इसके अंदर वाइमरल को मिक्स करके अपने बर्ड्स को देते हैं, मतलब वाइमरल इसके अंदर मिक्स कर देते हैं तब देते हैं अपने बर्ड्स को, उनको अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। लेकिन मैं अपने बर्ड्स को वाइमरल कम यूज़ कराता हूँ। उसका रीज़न ये है कि मेरे बर्ड्स को यार मोशन लग जाते हैं, पता नहीं क्या दिक्कत है। लेकिन ये भी बहुत अच्छी चीज़ है बर्ड्स के लिए। अगर इस टाइम आप जो है ना अपने बर्ड्स को यूज़ करा रहे हो तो ये एक अच्छा मल्टीविटामिन होगा आपके बर्ड्स के लिए, जो कि मुझे लगता है कम पैसे में और एक बेहतरीन चीज़ है। अगर आप चाहते हो कि जो ब्रीडिंग हो वो एकदम ज़बरदस्त हो, किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो, क्या करना है ये भी मैंने बताया हुआ है आपको। इससे रिलेटेड वीडियो भी मेरे चैनल के ऊपर होगा, कैसे देना है वो भी हमने जो है ना उसमें प्रॉपर वे में समझाया हुआ है। लेकिन फिर भी हम आपको बता देते हैं, कि इसको यूज़ कैसे कराना है। गाइस, इसको यूज़ ऐसे कराना है कि आपको 1 लीटर वाटर लेना है, उसके अंदर 15 से 20 ड्रॉप डाल देने हैं अपने बर्ड्स को। और वीक में करीब जो है ना मैं 2 से 3 बार दे रहा हूँ और उसी का रिज़ल्ट है कि कोई भी ब्रीड के ऊपर किसी तरह का कोई इफ़ेक्ट नहीं है, सब अच्छे हैं। बहुत सारे लोगों ने यार कमेंट्स करके बताया कि भाई अंडे ख़राब हो रहे हैं इस टाइम पे, और अंडे से अगर बच्चे निकल रहे हैं तो यार वो रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है। मतलब किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम आ रही है, किसी बच्चे की फैदर में प्रॉब्लम आ रही है, किसी की लेग में प्रॉब्लम आ रही है। तो ये सारी की सारी जो कमियां हैं वो कहीं ना कहीं कैल्शियम और विटामिन्स की वजह से ही हैं। कॉलोनी को प्रॉपर मेंटेन रखें, उसके अंदर कटल फिश बोन होना चाहिए, कैल्शियम ब्लॉक होना चाहिए और मिट्टी, ये सारी की सारी चीज़ें आपको प्रॉपर वे में अपनी कॉलोनी के अंदर रखनी है, ताकि जो है ना जो आपके बर्ड्स हैं उनको किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए। एंड आपको इसी को यूज़ कराना है। ये मिलेगी कहाँ पे? किसी भी मेडिकल स्टोर पे, मतलब एनिमल्स का जहाँ पे सामान मिलता है वहाँ चले जाएं और ऑस्ट्रोवेट बोल दें, वो आपको जो है ना इसको दे देंगे। और जैसा कि मैंने आपसे बताया, 1 लीटर वाटर में 15 से 20 ड्रॉप डालो और अपने बर्ड्स को दे दो। वीक में करीब 2 से 3 बार भी आप यूज़ करा सकते हो। मैं तो 3 बार खैर यूज़ करा रहा हूँ और रिज़ल्ट यार माशाअल्लाह है। कॉलोनी का भी रिज़ल्ट माशाअल्लाह है, बर्ड्स का भी रिज़ल्ट माशाअल्लाह है। और ये एक बहुत अच्छा विटामिन्स है आपके बर्ड्स के लिए, आपको देना है क्योंकि गर्मियाँ आ रही हैं। और वाइमरल अगर आप जो है ना ज़्यादा गर्मियों में दोगे तो आपके बर्ड्स को मोशन लगेगा, और मोशन लगने की वजह से आपको पता ही है बर्ड्स को दिक्कत बहुत ज़्यादा होती है। और अभी ब्रीडिंग सीज़न है, बेबीज़ आ रहे हैं, उनके लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो गाइज़ ये एक बहुत छोटी सी वीडियो है, बहुत ज़्यादा रिकमेंड आई थी तो इसलिए मैंने बनाया। ऐसे इससे पहले भी एक वीडियो हमारी चैनल पर पड़ी हुई है इससे रिलेटेड, लेकिन फिर भी मैंने बना दिया क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे।
तो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए एंड थैंक यू सो मच, बाय बाय।